Hello students, welcome to Education Corner. Now we learn sound of A with silent E. Means जब दो वोवल वर्ड्स में आते हैं और बीच में कॉन्सोनेंट रहता है तो ए का साउंड होता है और ई साइलेंट रहता है। ओके, जैसे L A K E लेक, T A K E टेक, B A K E बेक, R A K E रेक। क्या है इनमें? ई साइलेंट और ए का साउंड। नेक्स्ट है नेम, NAME सेम, SAME लेम, LAME टेम, TAME मेट, MATE गेट, GATE प्लेट, PLATE स्लेट, SLATE